Assalamualaikum students, how are you? I hope you are fine. Today's video is from Hera Public Secondary School for class 1. Today we start from our English book. First of all, you need to improve your reading. For this, we start our reading. Keep your finger on the word. First I read and then you will follow me. Okay, dear students, open your code book, English code book, page number 2. See, this is your English code book, page number 2. See, page number 2. Unit 1. Unverse stream. First we have some new words. We read them. Words to know. Biting. Using teeth to cut into something. Counting. Saying the numbers one after the other to get to a total. Nodding. Letting your head fall forwards when tired and falling asleep. Now, let's start reading. First we spell and then we read. I T H I S is A R H O D, hot. D, A, Y, day. It, is, a, hot, day. A, N, W, A, R, unwar. I, S, is. I N N H I S his. G A R D E N garden. Anwar is in his garden. H E he. I S is. S I double T I N G sitting. U N D E R under. A R B A N A N A banana. T R double E tree. He is sitting under a banana tree. I T H H A S has. B I G big. L E A V
E-S, leaves. It has big leaves. A-N-W-A-R, Anwar. I-S, is. C-O. U N T I N G, counting. A N T S, ants. Anwar is counting ants. O N E, one. T W O, two. T H R double E, three. 1 2 3. T H E Y, they. A R E R C L I M B I N G, climbing. A R D E A D, dead. P R double E, tree. They are climbing a dead tree. A N W A R, Anwar. I S is. N O double E, I N G, nodding. H I S, his. H E A D, head. Anwar is nodding his head. H E he, I S is. C L O S I N G, closing. H I S his. E Y E S eyes. He is closing his eyes. I S is. A N W A R, Anwar. T H I N K I N G, thinking. Is Anwar thinking? N O no. H E he. I S is. N O T not. No, he is not. I S is. H E he. C O U N T I N G, counting. A N T S, ants. Is he counting ants? N O no. H E he. I S is. N O T not. No, he is not. I S is. H E he. S L double E P I N G,
Sleeping. Is he sleeping? Yes. Yes. He. Is. Is. Yes. He is. S-O-O-N. Soon. A-N-W-A-R. Unwar. I-S. Is. D-R-E-A-M. I-N-G. Dreaming. Soon. Unwar. Is. Dreaming. H-E. He. I. S. Is. M. A. K. I. N. G. Making. A. R. P. R. E. S. E. N. T. Present. He. Is. Making. A. Present. I. T. It. I. S. Is. F. O. R. For. H. I. S. His. His. M. O. T. H. E. R. Mother. It. Is. For. His. Mother. A-N-N-W-A-R-Y, Unwar. I-S, is. C-L-I-M, climb. B-I-N-G, bing, climbing. T-H-E, the, D-E-A-T, dead. T-R-E-E, tree. Unwar is climbing the dead tree. H-E-H-I-S, is. S-I-T, sit. T-I-N-G, ting, sitting. O, and on. A-R. B-R-A-N-C-H, branch. He is sitting on a branch. H-E-He. I-S, is. C-H-O-P, chop. P-I-N-G, ping. Chopping. I T it. W I T H with. A-N-N. A-X-E-X. He is chopping it with an axe. Chip chip. A-N-N. W-A-R. War. Unwar. F-A-L-L-S. Falls. D-O-W-N. Down. Unwar falls down. Creak, creak, crack. A-N-N-W-A-R, war, Unwar. S-H-O-U-T-S, shouts. Ouch, ouch, ouch. A-N-N-W-A-R, war, Unwar. W-A-K-E-S. Wakes. U-P up. Unwar wakes up. T-H-E the. A-N-T-S. Aunts. A-R-E-R. B-I. Bite. T-I-N-G. Ting. Biting. A-N. Un. W-A-R, war, Unwar. Nip, nip, nip. N-O-W, now. H-E-H-I-S, is. D-A-N, dance. C-I-N-G, sing, dancing. E-N-D, and. S-H. O U T shout. I N G ting. Shouting.
N-D, and R-U-N, run, N-I-N-G, ning, running. Now he is dancing and shouting and running. Today I will tell you how you start your copy and you done your working in your copy. पहले हम रीडिंग कर चुके हैं यूनिट 1 की. रीडिंग के बाद हम क्या करते हैं, हम कॉपी वर्क की तरफ चलते हैं. आज हम आपको बताएंगे अपने कॉपी वर्क कैसे स्टार्ट करना है. देखें, ये आपकी कॉपी का टॉप साइड है, यानी फर्स्ट साइड है. इसके अंदर आपने क्या करना है, सबसे पहले अपना नाम फिल करना है, फादर नेम लिखना है, रोल नंबर जी आर नंबर को आप ऐसे ही खाली छोड़ दें. फिर आपने क्लास लिखनी है, कौन सी क्लास है, आपकी क्लास 1 है. ठीक, इसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपना ईयर लिखना है. कौन से साल में कॉपी स्टार्ट हो रही है, 2020 में हो रही है, तो आपने यहाँ पे 2020 लिखना है. और कब तक रहेगी ये, नेक्स्ट ईयर तक, तो आपने क्या लिखना है, 2021. ठीक है, यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई. इसके बाद आपने क्या करना है, इसके ऊपर आपने प्लास्टिक कवर से कवर अप करना है ताकि आपकी कॉपी सेव रहे. नेक्स्ट पर आ जाते हैं, फिर हमारे पास टॉप पेपर दिया हुआ है इसका, उसके अंदर भी आपने सेम पहले की तरह फिल करना है, नेम, फादर नेम, रोल नंबर, जीआर नंबर को ऐसे ही छोड़ दें. क्लास आपकी क्लास 1 है. सेक्शन भी आप जैसे हमने पहले छोड़ा था ऐसे यहाँ पे भी आप सेक्शन इसी तरह छोड़ देंगे. ठीक, अब नेक्स्ट पर आते हैं, हमारे पास दिया हुआ है कॉपी के अंदर पहले से इंडेक्स मौजूद है. इसके अंदर सीरियल नंबर, जैसे जैसे हम काम करते जाएंगे इसके नंबर डालते जाएंगे. फर्स्ट हमने क्या किया, सेकेंड क्या किया, थर्ड क्या किया, इस तरह. फिर डेट, जो काम जिस दिन शुरू होगा उस दिन की डेट. टॉपिक, जो टॉपिक हम स्टार्ट करें उसका नाम. फिर TS और PS को इसी तरह खाली छोड़ दें, सिर्फ 3 कॉलम फिल करने. ठीक, अब हम आपको जो है ये 3 कॉलम फिल करने का तरीका भी दिखाएंगे, फर्स्ट कॉलम फिल करके के कैसे होगा. ठीक, यहाँ पे हमने सबसे पहले स्टार्ट करना है, हमारा काम रीडिंग हो गई, हमने यहाँ पे लिखा 1. आज से काम शुरू कर रहे हैं, 1st 7 2020. ठीक, अब हमने क्या किया, टॉपिक का नाम, हमारे टॉपिक का क्या नाम है, अनवर्स ड्रीम. ठीक, यहाँ पे हमने ये 3 कॉलम फिल कर दिए और हमारे वर्किंग रुक गए. अब हम चलते हैं जो है इंडेक्स के बाद हमारे पास क्या आता है, कॉपी वर्क. ये हमारी कॉपी का फर्स्ट पेज है. सबसे पहले हम इसके ऊपर क्या बनाएंगे बच्चों, हम बनाएंगे टाइटल. क्या बनाएंगे, टाइटल. टाइटल कैसे बनता है, ऐसे बनता है. ब्लू कलर और पेंसिल लेंगे, इससे हम सबसे पहले यूनिट लिखेंगे, यूनिट नंबर, फिर टॉपिक का नाम और डेट. टॉप यूनिट 1 है, टॉपिक नेम क्या है, अनवर्स ड्रीम है. फिर डेट, जिस दिन काम स्टार्ट हुआ. डेट के बिल्कुल नीचे ही हमने आगे की वर्किंग स्टार्ट करनी है, इसी तरह जैसे मैं अभी आपको दिखाने वाली हूँ. ये देखें, बिल्कुल ऐसे वर्ड्स मीनिंग की हमने हेडिंग डाली, बीच में कॉलम के लिए लाइन डाली हमने. इसी तरह हमारे पास 10 वर्ड्स हैं, एक पेज पे जितने वर्ड्स आ रहे हैं उतने लिखेंगे, बाकी हम नेक्स्ट के ऊपर चले जाएंगे. ठीक है, यहाँ पे हमारे पास 6 वर्ड्स आ रहे हैं, 1 2 3 4 5 6. फर्स्ट है सिटिंग, सिटिंग बैठना. लीव्स पत्ते, लीव्स पत्ते. काउंटिंग, काउंटिंग गिनना. स्लिपिंग, स्लिपिंग सोना. शाउट्स, शाउट्स चीखना. वेक्स अप, वेक्स अप जागना. ठीक डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे 6 वर्ड्स हैं, हमने 6 वर्ड्स राइट कर दिए, उनके मीनिंग्स लिख दिए. अब हम नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, हमारे 4 वर्ड्स जो रह गए थे वो हम यहाँ पे लिखते हैं. ड्रीम ख्वाब, ड्रीम ख्वाब. आंट्स, आंट्स चूंटियाँ. बिग, बिग बड़ा. थिंकिंग, थिंकिंग सोचना. ये तो हमारे 10 वर्ड्स मीनिंग थे जो हम इस कॉपी में कर चुके. अब हम जाएंगे मजीद एक्सरसाइजेस की तरफ. आज हम करेंगे एक्सरसाइज ए, कॉम्प्रिहेंशन, यानी आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. हमारे पास कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, अब हम इसके आंसर्स करेंगे कॉपी में. ये देखें, सबसे पहले हमने क्वेश्चन की हेडिंग डालनी है, क्वेश्चन एंड आंसर. ठीक है, वर्ड्स मीनिंग के बाद, इसके बाद हमारे पास पहला सवाल है, वेयर इज अनवर, वेयर इज अनवर, अनवर कहाँ है. जल्दी से सोच के बताएं, अनवर कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है. हाँ, आंसर इज, अनवर इज इन हिज गार्डन, अनवर इज इन हिज गार्डन. अनवर
और अपने गार्डन में हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब हम जाएंगे क्वेश्चन टू की तरफ। व्हाट इज अनवर काउंटिंग? अनवर क्या काउंट कर रहा है, जल्दी से सोचे। अनवर इज काउंटिंग आंट्स। अनवर जो है वो आंट्स को गिन रहा है। देखिए क्या कर रहे हैं, अनवर आंट्स को गिन रहा है। ओके डियर स्टूडेंट्स, आपने इस तरह ये दो क्वेश्चन आंसर्स करने हैं। फर्स्ट पेज पे आपके दो आएंगे। आपने पहले वर्ड्स मीनिंग के बाद इस तरह क्वेश्चन आंसर की हेडिंग डाली, फिर क्वेश्चन वन लिखा देन उसका आंसर, फिर आपने क्वेश्चन टू लिखा देन उसका आंसर। लास्ट राइन बच जाएगी, इसको ऐसे ही रहने दें, यहाँ पे कुछ नहीं करिएगा। हम नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं। अब हम करेंगे क्वेश्चन थ्री। वेयर आर द आंट्स? आंट्स कहाँ हैं? द आंट्स आर क्लाइंबिंग अ डेड ट्री। द आंट्स आर क्लाइंबिंग अ डेड ट्री। आंट जो हैं वो एक डेड ट्री के ऊपर चढ़ रहे हैं। ठीक है, क्या कर रहे हैं, डेड ट्री के ऊपर चढ़ रहे हैं। ओके डियर स्टूडेंट, प्यारे बच्चों, कॉपी वर्किंग के बाद थ्री क्वेश्चंस कंप्लीट करने के बाद हमें पेज नंबर 7 की तरफ देखना कोर्स बुक के। इसके अंदर हमें वॉवल साउंड्स के वर्ड्स दिए हुए हैं 3, और इसके बाद 2 ब्लैंक्स हैं जो हमें नीचे दी गई पिक्चर से सेम वॉवल साउंड्स के वर्ड्स ऊपर पढ़ने के बाद लिखने थे। ठीक, इसके बाद पेज नंबर 8 है जिसमें हमें कुछ फेसेस, 4 फेसेस बनाने को दिए हुए हैं जो हमने इस तरह से बनाए हैं, और फिर उन्हीं के नीचे उनके सेंटेंसेस फेसेस के हिसाब से। ठीक है प्यारे बच्चों, इसके बाद हम अपनी वर्कबुक की तरफ चलते हैं। अब हमने वर्कबुक का काम करना है। बच्चों, वर्कबुक में हमारा पहला टॉपिक अनवर्स ड्रीम है। ठीक है, इसके अंदर एक्सरसाइज ए के फर्स्ट क्वेश्चन में हमें कहा हुआ है टॉक अबाउट द पिक्चर, पिक्चर के बारे में बात करें। क्वेश्चन टू, नाउ कलर द पिक्चर। अब आपने इसके अंदर कलर करना है दी गई पिक्चर में। क्वेश्चन थ्री, राइट द वर्ड्स। अब क्वेश्चन वन में देखिए, जो पिक्चर आपको दी हुई है यहाँ पे आपको नंबरिंग दी गई है इस पिक्चर के अंदर, आपने इसके मुताबिक क्वेश्चन थ्री में दी गई ब्लैंक्स को फिल अप करना है। ठीक है प्यारे बच्चों, इसके बाद आपने वॉवल साउंड्स, आपको यहाँ पे वॉवल साउंड्स के हिसाब से पिक्चर्स दी गई हैं, आपने इनकी लाउडली नेम पढ़ने। ठीक है, क्वेश्चन पेज नंबर 3 में भी और पेज नंबर 4 पे भी कुछ पिक्चर्स दी गई हैं। इसके बाद इनमें पढ़ने के बाद आपने कलर भी करना है, और कलर करने के बाद सेम साउंड्स के वॉवल्स के नेम्स को आपने इन ब्लैंक्स में फिल करना है। जैसे फर्स्ट में मैन है, ए के साउंड का मैन है, फिर इसी तरह बैट है, फिर इसी तरह आंट है, तो इसी तरह आपने बाकी के ब्लैंक्स भी फिल अप करने हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, अब देखिए पेज नंबर 5, यहाँ पे आपको रैंडम पॉइंट्स दिए हुए हैं, आपने क्या करना है, इनको तरतीब देनी है, और तरतीब देके एक स्टोरी बनानी है। ठीक है, एक्सरसाइज सी के फर्स्ट पार्ट में ये करना है। सेकंड में देखिए, आपने जब नंबर दिए उन्हें तरतीब से लिखकर इस तरह कंप्लीट स्टोरी बनानी है। ठीक है प्यारे बच्चों, यहाँ पे आपका यूनिट 1 कंप्लीट हुआ। खुश रहें, ख्याल रखें, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।